जब मदीने में ज़ल्ज़ला आया था तो हुजूर ने फरमाया था तुम्हारा रब चाहता है कि तुम अपनी खताओं पर माफ़ी मांगो। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने ख़त लिखा, ज़ल्ज़ले के हवाले से अपनी हुकूमत को कहा, ये ज़ल्ज़ला जब आ जाए इसके झटके सजा के तौर पर आते, तुम सदका और खैरात करते रहा करो। बीबी आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, जब जिना को हलाल समझा जाएगा, शराब पीने लगेंगे और गाने बाजे को मशगला बना लेंगे, अल्लाह की गैरत को जोश आएगा और जमीन को हुक्म होता है कि वह ज़ल्ज़ला बर्पा कर।